नमस्कार, मैं साक्षी और आपने देखना शुरू कर दिया है द प्रिंट लाइन्स। आइए जानते हैं कि बच्चे का खर्राटे लेना चिंता का विषय क्यों है। अगर बच्चा खर्राटे ले रहा है तो इस पर ध्यान देने की जरूरत है। सोते हुए खर्राटे लेना एक बहुत ही आम प्रॉब्लम है। ये कोई घबराने की बात नहीं होती, लेकिन तब तक ही जब तक खर्राटे लेने वाला इंसान एक अडल्ट है। बच्चों का खर्राटे लेना खतरे की घंटी हो सकती है। ये नाक से सांस लेते हैं। इन्हें खर्राटे आने का मतलब है वो मुंह से सांस ले रहे हैं। अब ये खतरनाक क्यों है? बच्चों का खर्राटे लेना खतरे की घंटी क्यों है? एक मीडिया रिपोर्ट्स में डॉक्टर द्वारा बताया गया कि बच्चों में एक अपर एयरवे होता है, यानी सांस लेने का रास्ता। ये नाक के पीछे होता है। यहाँ से हवा आती जाती है। अगर इस पैसेज में कहीं भी ब्लॉकेज होता है तो खर्राटे की आवाज आती है। खर्राटे लेने का मतलब है अपर एयरवे ब्लॉक है। इससे बच्चे की सांस रुक सकती है। लंग्स में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ सकती है। इससे लंग्स और दिल के ब्लड वेसल्स को खतरा होता है। ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। आइए जानते हैं कि किन कारणों से बच्चे खर्राटे लेते हैं। बच्चों में एक ग्रंथि होती है जिसको एडेनॉइड कहते हैं। एडेनॉइड उम्र के साथ सिकुड़ते जाते हैं। अगर ये छोटे नहीं होते हैं तो सांस लेने में दिक्कत होती है। बच्चे का हर वक्त मुंह खुला रहता है। रात को सोते हुए खर्राटों की आवाज आती है। नींद पूरी नहीं होती, इसीलिए डॉक्टर्स को एडेनॉइड निकालना पड़ता है, जिससे सांस लेने का रास्ता साफ हो जाए। खर्राटे ना आए। जिन बच्चों में चेहरे का विकार होता है उनमें बचपन से ही नाक का सेप्टम ठीक नहीं होता, क्लेफ्ट है, जिसकी वजह से एयरवे ठीक नहीं है। इन कारणों से भी ये दिक्कत आती है। बता दें कि इलाज 80% बच्चों में एडेनॉइड टॉन्सिल की वजह से होती है। इसका इलाज आसान है। ईएनटी के डॉक्टर उसको निकाल देते हैं, लेकिन 20% बच्चे जिनमें चेहरे का विकार होता है उसका इलाज थोड़ा लंबा होता है। अलग अलग तरह की सर्जरी की जाती है। जिन बच्चों में थोड़ी बहुत रुकावट रह जाती है उनकी नाक में CPAP लगाया जाता है। ये रात को लगानी पड़ती है, लेकिन ज्यादातर बच्चों में एडिनॉइड और टॉन्सिल को निकालकर इलाज किया जा सकता है। बच्चों का खर्राटे लेना ध्यान देने वाली बात क्यों है, ये तो आप समझ ही गए होंगे। इसलिए जब आपका बच्चा सो रहा हो तो जरूर नोट करें कि वो खर्राटे ले रहा है या नहीं। अगर ले रहा है तो डॉक्टर से जरूर मिलें। यहाँ बताई गई बातें, इलाज के तरीके और जो सलाह दी जाती है वो विशेषज्ञों के अनुभव पर आधारित है। किसी भी सलाह को अमल में लाने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। फिर मिलेंगे कुछ नई खबरों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।